सवात और गिरदोनवा में जलजले के झटके महसूस किए गए। जलजले के बायस लोगों में खौफ और हरास फैल गया। जलजला पैमा मरकज के मुताबिक रेक्टर स्केल पर जलजले की शिद्दत 4.7 रिकॉर्ड की गई। जलजले की गहराई 205 किलोमीटर थी, जबकि मरकज हिंदूकश का पहाड़ी सिलसिला था। जलजले के बाद लोग कलमा तैयबा का व्रत करते हुए घरों और दुकानों से बाहर निकल आए। ताहम जलजले से किसी जानी या माली नुकसान की इतलात मौसूल नहीं हुई। याद रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते भी मानसहरा, एबटाबाद और सवात समेत खैबर पख्तूनख्वा के कई शहरों में जलजले के झटके महसूस किए गए थे।